पापा मैं जा रहा हूँ। तभी फौजी कहता है, पापा की चिल्लाने की आवाज कैसी थी? तब पत्नी कहती है, तुम जा रहे हो, अपने ख्याल रखना। तब पति कहता है, लेकिन पापा की चिल्लाने की आवाज कहाँ से आई? तो ये कहती है, पापा नहा रहे होंगे, शायद छोटे को तौलिया देने के लिए बुला रहे होंगे, तुम जाओ वरना बस छूट जाएगी। तब फौजी कहता है, मैं फौज में जा रहा हूँ, एक बार पापा से मिल तो लूं। तब पत्नी कहती है, तुम्हारी नई नई ज्वाइनिंग हुई है और तुम पहले ही दिन लेट कर दोगे तो कैसे चलेगा? तब पति कहता है, अच्छा ठीक है भाई, और पापा का अच्छे से ख्याल रखना। फौजी के जाते ही बहू ससुर से बोलती है, अबे बुढ़े, अगर तूने अपना मुंह खोला तो तेरी खैर नहीं। तब ससुर कहता है, बहू तू मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही है? और बेटा तू तो मेरा छोटा बेटा है, क्या तू भी मेरे साथ ऐसा करेगा? तब बेटा कहता है, अगर तुम मुझे सच में प्यार करते तो सारी प्रॉपर्टी बड़े भाई के नाम नहीं करते। तब पिता कहता है, मैं तेरे नाम प्रॉपर्टी कर दूंगा, पहले तू अपने पैरों पर तो खड़ा हो जा। तभी डोरबेल बजती है, फिर जैसे ही दरवाजा खोलता है तो फौजी आ जाता है। अब आगे जो हुआ उसे देखने से पहले राम का नाम लेकर एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। दरअसल फौजी जाने से पहले इन दोनों की करतूत शीशे में देख लिया था।